आखिर क्यों शिव मंदिर के पुजारी का अगला जन्म कुत्ते के रूप में होता है? प्राचीन समय में एक पुजारी थे जो दिन रात शिव की पूजा किया करते थे, किंतु उनके भीतर पल रहा था लालच, दिखावा और वासना। उनकी मृत्यु के बाद उन्हें मोक्ष नहीं मिला, उनकी आत्मा अधर्म में भटकने लगी। तब प्रकट हुए भैरव और बोले, तू शिव के द्वार तक तो पहुंचा, पर तेरे भीतर का पशु नहीं मरा। अब तुम्हें उसी रूप में जन्म लेना होगा ताकि तू अपने भीतर के पशु को पहचान सके। वह कुत्ते के रूप में जन्मा और सदियों तक भैरव के मंदिर के द्वार पर बैठा रहा। जहाँ से हर साधक भीतर जाता, वह उसे केवल एक नजर से देखता। ऐसा लगता जैसे वह कह रहा हो, पहले अपने भीतर के पशु को पहचान, तभी तू भैरव के दर्शन योग्य है। यही कारण है कि जो शिव की पूजा में कपट रखते हैं वह अगले जन्म में कुत्ता बनते हैं।